क्या दोस्तों आपको पता है हवाई जहाज पर आसमानी बिजली का असर क्यों नहीं होता? तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बताने वाला हूँ। हवा में उड़ान भरते समय विमान को कई खतरनाक परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। आसमान में बिजली का गरजना उनमें से एक है। यह एक ऐसी परिस्थिति है जिसका विमानों को अक्सर सामना करना पड़ता है। इससे निपटने के लिए साल 1963 से विमानों को बिजली प्रूफ बनाया गया है। जहाज़ों का डिजाइन इस तरह से किया जाता है कि उस पर आसमानी बिजली का कोई भी असर नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। साथ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।